वाकई बंदर बंदर है। ये बंदर पकड़ता है, इसी तरीके से लड़ाई करते हैं और रोटी खाने लगता है, उसको जंजीरों से बांध देते हैं। जैसे मुझे कुत्ते के क्या 2 दांत के वाले होते हैं, वैसे भी इनके होते हैं, वो तोड़ देते हैं। खोल दो खोल दो खोल दो।